आपके लाइक्स एंड कमेंट्स के लिए थैंक यू। और आज मैं आपको बहुत सिंपल रेसिपी दिखाने वाली हूँ, हाउ टू रोस्ट मखाने इन माइक्रोवेव। खानों को इंग्लिश में फॉक्सनट भी कहते हैं एंड लोटस लीफ भी कहते हैं। तो आज हम जल्दी से देखेंगे कि हम माइक्रोवेव में मखानों को कैसे रोस्ट करेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करिए, एक बड़ा सा माइक्रोवेव सेफ बाउल लीजिए। इसमें आप 1 बाउल ऑफ मखाने डालिए। इसके बाद 1 टेबल स्पून घी है, उसको स्प्रेड करिए। इसके बाद सॉल्ट इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट, एंड देन सब ब्लैक पेपर। ये ब्लैक पेपर इसके टेस्ट को इनहेंस करेगा। अगर आप नहीं चाहें तो इसको स्किप कर दीजिए, बट मुझे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है तो मैं इसमें डाल देती हूँ। एंड देन with the help of spatula mix them. ये अच्छे से मिक्स हो गया। And then open your microwave, put your container, close the door properly. Now in micro mode you have to set the maximum power. In my microwave the maximum power is 900, but in different microwaves the powers are different. So the thing is, you have to set your microwave at full power and then rotate the knob, set the timer. You have to roast them only for 2 minutes and then start. In between we stop the microwave at 1 minute, mix them and then again put them into the microwave. तो जितनी देर में ये रोस्ट हो रहे हैं तो मैं आपको इसके कुछ हेल्थ बेनिफिट्स बताती हूँ। फूल मखाना होता है, ये फाइबर का बहुत रिच सोर्स होता है, तो ये मेटाबॉलिज्म में बहुत हेल्प करता है और इसमें फैट कंटेंट भी बहुत लो होता है, तो जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनको भी ये बहुत हेल्प करता है। और ये किडनी प्रॉब्लम्स को भी प्रिवेंट करता है। और जिन लोगों को कॉफ़ी की क्रेविंग होती है वो कॉफ़ी को मखानों के साथ सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, बिकॉज इट इज़ अ हेल्दियर ऑप्शन फॉर देम। इसके अलावा ये आर्थराइटिस के पेशेंट्स को भी हेल्प करता है क्योंकि ये कैल्शियम का रिच सोर्स होता है। तो अभी 1 मिनट हो गया है, स्टॉप करेंगे एंड देन इनको बाहर निकालेंगे। तो अभी ये हाफ रोस्ट हुए हैं, आप इनको फिर से अच्छे से मिक्स कर दीजिए अच्छे से, ताकि इनमें सॉल्ट और पेपर मिक्स हो जाए। एंड देन जो बचा हुआ टाइमर है उस पर इसको रख दीजिए। तो जिन लोगों को स्लीपिंग डिसऑर्डर की प्रॉब्लम होती है, ये उन लोगों के लिए भी बहुत हेल्पफुल होता है और ये ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में भी हेल्प करता है। तो बस अभी ये मखाने रोस्ट होने ही वाले हैं। तो अब आप क्या करेंगे, स्टॉप करिए और ये थोड़ा सा गर्म है तो आप इसको ग्लव्स की हेल्प से निकालिए। तो ये मखाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, देखिए। अभी इनको हल्का सा ठंडा हो जाने दीजिए। आफ्टर 5 मिनट्स वी विल चेक इट। अच्छा, अगर आपके मखानों की क्वांटिटी ज़्यादा हो तो आप इसमें घी को 1 टेबल स्पून और बढ़ा दीजिए। और जो माइक्रोवेव की टाइमिंग है, मेरे 1 बोल ऑफ मखाने थे तो मैंने 2 मिनट्स के लिए रखे थे। अगर क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो आप उसका टाइमिंग भी बढ़ा दीजिए, लेकिन एकदम से मत बढ़ाइए, 30 सेकंड्स करके बढ़ाइए। स्टॉप करिए, चेक करिए, देन फिर से रख दीजिए। तो जब तक ये फुल क्रिस्पी ना हो आप ऐसा करते रहिए। तो हम इसको 5 मिनट्स बाद चेक करेंगे। तो मखानों को रखे हुए अभी 5 मिनट्स हो गए हैं और मैं इनको चेक करूंगी कि ये परफेक्टली रोस्ट हो गए हैं या नहीं। सुनाई दिया? एक और मैं चेक करूंगी कि ये परफेक्टली रोस्ट हो गए हैं या नहीं।
ये परफेक्टली रोस्ट हो चुके हैं। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करिए, जब भी आपको फूड क्रेविंग हो प्लीज ट्राई इट। ये बहुत बहुत टेस्टी लगते हैं और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। तो गाइज अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज इसको लाइक करिए, शेयर करिए और इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिए, बहुत अच्छी होती है।